सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड आज हम लोग खेलने वाले वापस से मार्स गन। यस, सो गेम स्टार्ट हो रही है। लेट्स प्ले। आवाज़ नहीं आ रही मेरे को गेम की। आई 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 फुल प्रैक्टिस के साथ आया हूँ मैं। बैंड बजा दूंगा एक एक की, तोड़ के दूंगा मैं। भाई साहब, और अपन पे वार, हाँ अपन पे एल फटा कुछ बेटे अभी भी नहीं मरे हैं। अरे बुट्टा बैंड बजा दी सामने वाले ने भी। बंदे भी कम नहीं है। एचपी फुल फर्स्ट। आई नो यहाँ पे कोई ना कोई तो हुक्का ही होगा। गन रिलोड है, अंदर कोई है। चल बॉट, चलो फुट लो अभी पहली फुर्सत में। अरे अरे, मेरे को पता था पीछे पूरी स्क्वाड आ रही होगी, इसके लिए मैं पहले ही फुट रहा था। पर नहीं भाई, अभी ये लोग को बताना पड़ेगा अपने कौन है। ये लोग जानते नहीं है लगता है। अरे अरे ना मुन्ना ना बॉट्स, रुक जाओ मैं आ रहा हूँ। बे मेरे मंदिर को मारेगा हैं इतनी चौड़। आ जा, ए ले बूम सेल्फ की। पर बेटा तू भी मारा, ऐसा नहीं बच्चे जैसे मर के आ गया। मतलब मर के तो आया पर मार के भी आया। आई नो मेरे को रश करनी चाहिए। फुल चौड़ में बंदे आ रहे हैं। बेटा शूटर अभी तेरे को पड़ेगी पार्ट से शॉट। ओके ओके, फर्स्ट वन अलाउड। जगह बैठो। अब व्हाट्स क्रॉस में इसके लिए ही चल रहा था। मेरे को पता था कोई ना कोई तो आएगा फिर से। ये ले व्हाट भाई, ओपी कवर कव, थैंक यू फॉर कवर। चलो बेटा आधा निकाम आप जा रहे हो। अरे रे भाई, भैंस की टांग, मैंने देखा बंदे को पूरा। हेडशॉट। सो गाइस, ये वो फर्स्ट टाइम। और ये सब वही बंदे हैं जो पहले मैच में थे। ये सब वही बंदे थे जो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में आए थे। अरे यार, बे यार ये हटना। क्यों क्यों नहीं हट रहा? जैसे हो गया। अरे यार ये क्यों नहीं हटना भाई, हट क्यों नहीं रहा? चलो सोशल में कोई आया है। इनवाइट गिफ्ट, गिफ्ट तो फेसबुक से लॉगिन करनी पड़ेगी। एक्सेप्ट बाय। चलो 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 गाइस, चलो एक और मैच खेल लेते हैं। और इस मैच चालू हो चुकी है। मैं चल रहा था इसके लिए बहुत आवाज आ रही थी। अरे यार, सो गाइस, अरे रे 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 किधर है बंदे? अरे सही है सही है भाई, लपेट लिया ना। ओपी
आज ओ भाई, अपन को बम से अभी बताते हैं, रुको तुमको। मतलब भाई हमको बम से मारा, ये ले हम भी तुमको बम से मारेंगे। सेल्फ किल किया पर बेटा, तीनों मार दिया। अभी रुको, मैं मेरा ये ऑन कर देता हूँ, ऑटो शूटिंग ऑन कर, मतलब अब गाइस देखो ऐसे लपेटेगा उन लोगों को। अरे रे मेरे को बॉम्ब ही फेंकना था। पहले ऑटो शूटिंग ले लेते हैं। ये मैनुअल थोड़ा लाइक ये वाला गेम में कंट्रोल सेशन ही है जिसमें मैं शूट करने में भी बैठूंगा। सेटिंग अच्छे से करनी पड़ेगी। बेड़े पीछे तो देख लो, तुम्हारे पापा खड़े हैं। बेटा मर रहा हूँ पर मार भी रहा हूँ। तो 4 किलो सेकंड नंबर पे भाई मेरा दोस्त, मतलब मेरा भाई हड्डी। हड्डी ने 5 किल किए। अभी हड्डी का पप्पा है ना अपन, तो अभी अपने को उससे भी ज्यादा करने पड़ेंगे। भाई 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 कहाँ से पड़ती है बे? हैं बे साले, तुमको इज्जत का दे दी तुम तो भाई, मैं पप्पा को दिखाने चले। ओ, एक 10 किल के साथ भी जी रहा है। 10 किल की तो पैंस की, अरे रे सही है भाई मेरे बंदे। भाई इसमें यार पीछे का क्या करने का यार। अरे हमसे आगे भाई, 1 मिनट 1 मिनट, ये ले भाई अपने पे हमला हो रहा है और हम चुप बैठेंगे। अरे रे आजा, चल भागो भागो। मैं कितने लोगों से लपटता। ये जो इनमें जो पहला बंदा है ना, जो 11 किल करके बैठा है, मैं उसके साथ फाइट लेना चाह रहा हूँ। वो बंदा मेरे को मिल ही नहीं रहा है। 12 किल, तेरी भैंस की। हाँ भाई कौन था? अरे रे उधर एक और है। चलो 12 13। बेटा तुम्हारे पप्पा के भी पप्पा है हम। अच्छा हमारे में घुसोगे बे? अरे हमने भी तो बॉम्ब फेंका था। हाँ खाली उसके वजह से मैं मर गया क्योंकि मैंने बॉम्ब नहीं फेंक पाया था। अगर बॉम्ब फेंक देता ना मैं गाइस, लिटरल जीत जाता मैं। सो गाइस आई थिंक इस वीडियो के लिए इतना ही। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, बाय बाय।